एक 42 वर्षीय व्यक्ति मेरे पास आए। शिकायत 2 महीने से लगातार खांसी, रात में ज्यादा बढ़ती, कई दवाइयां ले चुके थे लेकिन आराम नहीं। नाड़ी परीक्षा में कफ के साथ पित्त का असंतुलन स्पष्ट मिला। मैंने उनसे पूछा, क्या आपको खट्टी डकारें, सीने में जलन और कभी कभी सांस रुकने जैसा लगता है? वह बोले, हाँ, बिल्कुल सही कहा। यह सिर्फ सामान्य खांसी नहीं, बल्कि अम्लपित्त जन्य श्वास कास था। मैंने उन्हें त्रिकटु चूर्ण, सितोप्लादी चूर्ण और गिलोय सत दिया। साथ में रात को भारी भोजन और ठंडा पानी बंद करने की सलाह दी। 15 दिन बाद वे लौटे, बोले, खांसी खत्म, सीने में जलन भी नहीं। संदेश: हर खांसी सर्दी से नहीं होती। असली कारण जानना ही असली इलाज है। वोहरा चिकित्सालय एवं पंचकर्म, सारनाथ, वाराणसी।